तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी गाड़ी मिसिंग कर रही है तो आपको क्या चेक करना चाहिए। सबसे पहले जो आप चेक करोगे उसमें होते हैं इसके इग्निशन कॉइल, ये शॉर्ट हुई है या नहीं हुई है। अगर इग्निशन कॉइल सही है तो आप इसे करोगे स्पार्क प्लग, जो कि इसके नीचे होते हैं, आपको खोलने पड़ेंगे। उसको चेक करना पड़ेगा इसके शॉर्ट हो गए हैं प्लग या नहीं, या वीक हो गए हैं। उसके बाद भी अगर आपके प्लग सही हैं तो आप चेक करोगे इसके इंजेक्टर, जो कि इसमें फ्यूल इंजन में पहुंचाते हैं। अगर इंजेक्टर भी सही है तो इसमें आप चेक करोगे इसके एग्जॉस्ट वाले सेंसर। और गाइस ऐसी और इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस।